क्या आपने कभी सोचा है इतनी भारी भरकम ट्रेन आखिर रुकती कैसे है? बताते हैं, इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। इसका राज छुपा है ब्रेक शू में। ब्रेक शू एक खास लोहे का हिस्सा होता है जो पहियों से रगड़ खाकर ट्रेन को धीमा करता है। जैसे ही ड्राइवर ब्रेक लगाता है, हवा के दबाव से ये शू पहियों को जोर से पकड़ लेते हैं। इतना ही नहीं, लगातार रगड़ से ये शू बहुत गर्म हो जाते हैं और धीरे धीरे घिसते भी रहते हैं। इसलिए रेलवे में इन्हें समय समय पर बदला जाता है। यानी छोटी सी चीज, ब्रेक शू लाखों यात्रियों की सुरक्षा की सबसे बड़ी गारंटी है।